The vast expanse of the great run of Kutch, the world's largest salt desert and a land steeped in history. Driving through its edges, you will be amazed at the hints of vivid color that you can see everywhere in this otherwise desolate landscape. Through history, this barren land was also a thoroughfare for nomadic tribes and caravans which traveled into India through the desert. They brought with them different cultures and art forms. Less than an hour's drive from Bhuj, close to the run, in a village called Nirona, you will find an old tradition that has been followed for hundreds of years. The Rogan. Derived from the Persian word for oil, the very name of this rare and vanishing art form indicates where it has come from. Today, the Ghafoors, a family that has been living in Nirona for generations, are the only custodians of this art. ये कला हमारी परिवार में पारंपरिक रूप से 300 साल से चल रही है और अभी हमारा जो लड़का है वो आठवां पीढ़ी है आठवीं पीढ़ी तक हमने इसको मतलब परंपरा चल रही है और इसको हमने इम्प्रूव करने की पूरी पूरी कोशिश की है और अभी भी हमारा प्रयास चालू है. The Rogan art on cloth is said to have originated in Persia about 300 years ago. It traveled to India with the Afridi tribe of Syria through Persia, Afghanistan, Pakistan, and then reached the northwestern parts of India. The descendants belonging to the Khatri community settled in Gujarat and continued to practice this traditional art through the centuries. Rogan is a rare art and the process of making it a closely guarded secret. But at his house, Abdul Ghafoor, the head of the family, gave us a peek into how these works come alive. Rogan art is not just about painting motifs on fabric. The process starts with the preparation of Rogan from castor oil by a secret formula. हम रोगन जो बनाते हैं वो कैस्टर ऑयल से दिवेल से बनाते हैं. उसको जंगल में लंबा चौड़ा प्रोसेस किया जाता है, उसको गर्म करना, ठंडा करना, तो ऐसा 6 घंटे तक हम प्रोसेस करते हैं और शाम को उसको रख देते हैं शाम में ठंडा होने के लिए. अगर दूसरे दिन जम के रबड़ के जैसा हो गया तो रोगन तैयार हो गया समझेंगे. अगर उसमें कच्चा रह गया तो फिर रिपीट किया जाता है 2 दिन. तो कम से कम 2 दिन उसका प्रोसेस चलता है और तीसरे दिन उसका रोगन तैयार हो जाता है. रोगन बनने के बाद उसके हम खास किस्म के एक रंग है, पिगमेंट्स हैं, तो पिगमेंट रंग हम अहमदाबाद से खरीदते हैं और उसके 4 या 5 रंग मिलते हैं हमें जो पिगमेंट हैं. उसको ग्राइंड करना और पत्थर के साथ उसको कूटते कूटते रोगन में मिक्स कर देना, इस तरीके से रोगन का रंग तैयार होता है. और वो रंग तैयार होने के बाद हम छोटे छोटे डिब्बी में पानी में डुबो के रखते हैं. अगर पानी में नहीं रखा तो वो कड़ी हो जाती है उसके ऊपर, मतलब स्टोन के जैसा हो जाता है या फिर डस्ट वगैरह उसमें जमता है, तो उसका जो हम तार बनाते हैं वो सही निकलता नहीं है. और इसकी कला की जो खासियत है वो ये है कि कपड़े के ऊपर कोई भी डिजाइन या मार्किंग के बिना बनाया जाता है. The unique feature of this craft is that the motif is created by air weaving. The artist pre-manipulates the thread-like paint to weave its magic in the air to create the intended design before contact with the cloth. The column or stylus never touches the fabric it paints on. There is also a trick that the Ghafoor family practices to reduce the actual work in complicated symmetrical designs. When one side of the design is ready, the cloth is folded on it and pressed to get the imprint on the folded fabric. Lo and behold, the mirror image is ready. However, the art created without any prior drawing or design is a time-consuming process. मोटा मोटा काम करना है तो 1-2 दिन में भी खत्म हो सकता है और उसमें ज़्यादा फाइन काम करना है तो 10 दिन में भी हो सकता है, 1 महीने में भी एक दुपट्टा हो सकता है. वो डिपेंड करता है काम के ऊपर, काम का क्वालिटी कैसा है, उसमें कई सारे स्टेप से काम होता है. While Ghafoor is now completely involved in the Rogan art, there was a time when he had given it all up. Disillusioned with the dismal future of the art and the hand-to-mouth existence due to the constant droughts in Gujarat, Ghafoor left the family business about 34 years ago and departed for Mumbai to seek other work.
It was his grandfather who convinced him to return and take over the reins of the vanishing art and bring it back to life. Gafur shares his experience with us. यहाँ पर अकाल पड़ता था दो दो तीन तीन साल तो अकाल के टाइम गुजरात सरकार ने हमें ऑफर की गुर्जरी के लिए काम कर सकते हैं ताकि गवर्नमेंट एम्पोरियम से आपको थोड़ा काम मिले थोड़ा फाइन करके हमारे हिसाब से आप करके दीजिए तो ये ऑफर हुआ तो मेरे दादाजी ने मुझे खत लिखा कुछ भी करके आ जाओ ये है वो आखिर मुझे मजबूर होना पड़ा उनका ये वर्ड्स थे कि बेटा तू नहीं आगा तो ये पेटियाँ खत्म हो रही है बस ताला लग जाएगा After his return, there was no looking back for Abdul Gafur. He immersed himself in his craft, innovating constantly and taking the Rogan art to the next level. एक साड़ी बनाना रोगन आर्ट में तो किसी की सोच से बाहर था तो हमने रोगन आर्ट में एक साड़ी बनाया था नेशनल अवार्ड के लिए हमने 12 साल संघर्ष किए पहले जमाने में काम होता है वो बहुत मोटा मोटा काम होता था उसमें एक्यूरेसी नहीं थी आज हमारा आर्ट फॉर्म में ऐसा काम है कि लोग मशीन का मानते हैं In appreciation of the innovations that Abdul Gafur has brought in his efforts to revive the Rogan art, he has won awards at the state and the national level. मुझे अवार्ड तो डिस्ट्रिक्ट से लेके नेशनल अवार्ड तक 11 अवार्ड मिल चुके हैं 89 का स्टेट अवार्ड और नेशनल अवार्ड 97 का ये मेन है फिर गोकुला अवार्ड्स है और कच्छ शक्ति नेशनल अवार्ड है बॉम्बे से जो मिलता है Awards aside, Gafur also got much acclaim when India's Prime Minister Narendra Modi chose to give his creation, the Tree of Life, as a gift to the then US President Barack Obama on his visit to the White House in 2014. Tree of Life हमने 87 से शुरू किया था Persian concept है वो भी Persian carpet में पहले से famous है और हमने देखा कई जगह जाके exhibition वगैरह में फिर मीनाकारी silver work में मस्जिदों में दिल्ली वगैरह में देखा और तभी से हमने यहाँ शुरू किया और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है तो सबसे ज़्यादा वही बिकता है मोदी साहब जब 2014 में अमेरिका के दौरे पे गए तो ओबामा को गिफ्ट देने के लिए हमारी कला दी और वो अच्छी तरह जानते हैं अभी भी रोगन आर्ट क्या है गफूर भाई कौन है तो हमारे लिए बहुत प्राउड की बात है कि एक छोटे से गाँव में रहने वाले को वो जानते हैं और हमारी कला वहाँ तक पहुँचा दी But despite the acclaim and the recognition, Abdul Gafur's work to spread this art is not over. He is working relentlessly to break old taboos related to this art. Women who were never associated with the Rogan earlier are now being trained by Gafur himself to take this legacy forward. तो हमारे रोगन आर्ट के इतिहास में खास ये एक जिसको कहेंगे टर्निंग पॉइंट था, एक बड़ा चैलेंज था कि आप लड़कियों को सिखाते ही नहीं है क्योंकि लड़की दूसरे घर जाएगी या कला चली जाएगी तो ऐसा सोच थी लोगों की सो मैंने तय किया था कि सिर्फ लड़कियों को मैं सिखाऊंगा और शुरू में लड़कियों को ट्रेन किया यहाँ पर काफ़ी कुछ क्लासेस चलाए तीन तीन महीने का एक क्लास होता था भुज सिटी में भी चलाए 300 से ज़्यादा लड़कियाँ हमने ट्रेन किए इस कला में जीनल जोशी अ यंग गर्ल इन हर 20s फ्रॉम द विलेज ऑफ निरोना इज वन ऑफ गफूर स्टार स्टूडेंट्स She tells us about her association with this art. मेरी जर्नी यहाँ पे मेरी बहन के थ्रू हुई जो यहाँ गफूर भाई के यहाँ काम करने सीखने आती थी और उसने बताया कि यहाँ पे आओ और ये सीखो जो अच्छा है तो मैंने कहा ठीक है मैं आ गई यहाँ पे तो यहाँ आके मैंने देखा कैसे कर रहे हैं कुछ समझ भी नहीं आता था कैसे हो रहा है ये सब फिर उन्होंने धीरे धीरे ट्रेनिंग शुरू की जैसे जैसे शुरू किया वैसे वैसे थोड़ा थोड़ा एक्सपीरियंस होता गया फिर उन्होंने ये भी सिखाया हमें कि कैसे करना हाथ पकड़ पकड़ के सब कुछ सिखाया मेरे साथ कुछ 15 तक लड़कियां सीख रही थी यहाँ पे 8 साल से यहाँ कंटिन्यू आ रही हूँ सीख रही हूँ कर रही हूँ और दूसरी लड़कियों भी को भी मैंने सिखाया है कुछ लड़कियां मेरे पास थी आज मेरे अंडर काम कर रही है ऊपर मोटिव्स आर एट द सेंटर ऑफ द रोगन आर्ट इंस्पायर्ड बाय नेचर फ्लोरल डिजाइंस आर द मोस्ट पॉपुलर अमंग देम मोटिव्स तो ज़्यादातर हमारा ट्रेडिशनल डिज़ाइन है जैसे फ्लोरिकल डिज़ाइन ही बनाते हैं जो ट्रेडिशनल फूल पत्ती का ही और जो ट्री ऑफ लाइफ है वो भी ट्रेडिशनली फूल पत्ती में ही आता है इसमें हमारा इस्लाम धर्म के हिसाब से कोई फिगर बनाना अलाउड नहीं है और हमारा जो खास इम्प्रूवमेंट है वो ट्री ऑफ लाइफ का वो खास है ट्री के बीच में पिकॉक बिठाना मिडल में जो नेशनल बर्ड है और उसका एकदम शोभा बढ़ा देता है तो वो हमारा इम्प्रूवमेंट है Apart from ensuring that the Rogan art continues,
The Ghafoor family is also keeping pace with the changing trends and price points. Innovations have been introduced in designs to make these pieces of art affordable and available to a wider number of people. प्रोडक्ट में ऐसा है कि हम चीपर से चीपर ज्यादा बनाने की कोशिश में हैं। छोटा सा मोबाइल पाउच में एक फ्लावर फिट करवाते हैं, स्टिचिंग करवाते हैं, जिसकी कीमत 250-300 से स्टार्ट होती है। एक बैग्स बनाते हैं छोटे बड़े, 500-400-1000 रुपये, उस रेंज में ये स्टार्टिंग प्राइस है। फिर ट्री ऑफ लाइफ का जो पैटर्न है हमारा खास, वो 2000 से शुरू होता है, 2000 से लेके फिर लिमिट नहीं है, 3-3 लाख तक हमने बनाए हैं। Having no outlet anywhere, the Ghafoor home is a primary point of purchase of this exquisite art. It is here that they display their art to the visiting tourists and hope for an increase in sales. Despite the mystique surrounding this art form and the innovations introduced by Ghafoor, he feels much is yet to be done to spread awareness about this art form. इस कला को ज्यादा बढ़ाने के लिए मार्केट होनी चाहिए। जैसे भारत में गुर्जरी का, गुजरात सरकार का काफ़ी ब्रांचेस है, ऐसा कोई माध्यम होना चाहिए सरकार की ओर से कि ऐसे रेयर आर्ट को एक मार्केटिंग करने का प्रयास किया जाए, ताकि हम इसको कंटिन्यू प्रोडक्ट बनाए रखें और लोगों को जोड़ें और ज़्यादा स्प्रेड हों। The Rogan is a rare art form that harks back to a bygone era. While efforts have been made to pull it back from the brink and there has been recognition, a lot needs to be done to ensure that there is awareness about this rare and unique art that otherwise will drift away into oblivion and the sands of time.